आज मैं आप लोगों को खांसी की एक आयुर्वेदिक दवा बताने जा रहा हूँ और इस जड़ी बूटी का नाम है पिपली। इस जड़ी बूटी को आप तवे पे गर्म करके या कढ़ाई में गर्म करके इसे अच्छी तरह कूट लें, इसका चूर्ण बना लें। चूर्ण बनाने के बाद इसके चूर्ण को मधु के साथ मिलाकर चम्मच में 1 चम्मच खाएं। इसका प्रयोग अगर अधिक खांसी है तो इसका प्रयोग आप दिन में 3 बार करें, सुबह, दोपहर और शाम। इसका प्रयोग करने से 4 खुराक में आपकी खांसी कम हो जाएगी और 3 दिन में आपकी खांसी पूरी तरह समाप्त हो जाएगी। इसका प्रयोग मैंने खुद किया है और बहुत से लोग करते हैं और इस दवा को मैं अपनी शॉप पर भी बिक्री करता हूँ। धन्यवाद।